असल वरम्ह वरकियार जफर की तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के प्लेटफॉर्म के ऊपर खुश आमदी नाजरीन आज का हमारा टॉपिक जनरल पब्लिक के लिए और लाइब्रेरी साइंस के स्टूडेंट्स के लिए और उन लाइब्रेरियन के लिए है जो कहीं ना कहीं पे किसी न किसी लाइब्रेरी के अंदर अपनी सर्विस सर अंजाम दे रहे हैं जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त इंफॉर्मेशन की बहुत आत है इंफॉर्मेशन की जो प्रोडक्शन है वो बर्क रफ्तारी के साथ हो रही है आए रोज हर मिनट में हर सेकंड के अंदर दुनिया भर में कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई इंफॉर्मेशन वजूद में आ जाती है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के आते हुए ही इंफॉर्मेशन जो थी वो उसकी बहतात और कसरत ने जो इंफॉर्मेशन को तलाश करने का अमल है उसको मुश्किल बना दिया है इस तलाश के अमल को आसान आ, कौन सा ऑपरेटर करता है बुलियन लॉजिक सर्चिंग टेक्निक्स क्या हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपको मालूम हो कि बुलियन लॉजिक ऑपरेटर्स या बुलियन लॉजिक सर्चिंग टेक्निक्स क्या है? तो तो इसका इसका हैं तो चलिए जी बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ के बुलियन लॉजिक सर्चिंग ऑपरेटर या सर्चिंग टेक्निक्स जो होती हैं वो क्या होती हैं तो बुलियन लॉजिक के बारे में मैं आपको बताता जाऊँ कि बुलियन लॉजिक या बुलियन ऑपरेटर जदीद इंफॉर्मेशन की बहुत में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये कैसे काम करता है और कैसे मलूम को मख्तसर वक़्त के अंदर मजीद मख्तसर कर देने की सहूलत फ्राहम करता है इंटरनेट पर जहाँ हर सेकेंड बाद किसी न किसी मौजू पर कोई ना कोई महूमत अपलोड हो रही हैं और ऐसी लाखों और करोड़ों मलूम हैं जो अपनी हम अपनी मतलब ज़रूरत के मुताबिक हासिल करना चाहते हैं तो उनको वो बिल्कुल परफेक्ट और मतलूबा मलूम के करीब करीब कर देता है और जदीद इंटरनेट या जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में अपनी मतलूबा मलूम को हासिल करना एक फ़न है और बुलियन लॉजिक इस फन को इस फन के अंदर एक बुनियाद फ्राहम करता है किसी भी यूज़र को किसी भी मौजू के यूज़र को जो नेट के ऊपर अपनी या किसी डेटा बेस के ऊपर अपनी इंफॉर्मेशन को सर्च करना चाहता है हर मलूम हमें फिंगर टिप्स पर हमारे पास इंटरनेट मोबाइल डाटा बेस की ज़रूरत पे मौजूद होती है बुलियन लॉजिक का जो सबसे पहले तसवर था एक बरतानवी रियाजीदान जॉर्ज बॉल ने पेश किया जॉर्ज बॉल जो थे ये नवंबर 1815 में पैदा हुए और 8 दिसंबर अठारह में अपने खाल के हकीकी से जा मिले उन्होंने मॉडर्न बुलियन अल्जब्रा की बुनियाद रखी और बुलियन अल्जब्रा डिजिटल कंप्यूटर सर्किट की बुनियाद बना बुलियन अल्जरा सिस्टम जो था इसको अठारह में जो है वो कायम किया गया या ये सामने आया था तो यूँ हम कह सकते हैं कि बुलियन जो ऑपरेटर ऑपरेटर है या बुलियन लॉजिक सर्चिंग टेक्निक्स है ये बरतानवी जो एक माह रियाजीदान था जॉर्ज बोल उसने इसको पेश किया था जिस आप हम एक प्रैक्टिकली आपको मैं करके दिखाता हूँ कि हम कैसे बुलियन लॉजिक को यूज़ करते हैं या बुलियन लॉजिक को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं बुलियन लॉजिक जो ऑपरेटर होता है वेबसाइट पे और सर्चिंग करनी हो जब डेटा बेस के ऊपर किसी गूगल गूगल क्रोम के ऊपर है या कोई भी आपके पास ब्राउज़र है उसके ऊपर तो ये कैसे काम करता है और इसके अंदर ये कितने आदात के ऊपर मुश्तमल तो होता है ये सारी आप इसके अंदर तफसील देखेंगे किसी भी इदारे में अगर आप फ़र्ज़ करें हम किसी मुलाजमत किसी को रखना चाहते हैं जॉब्स अनाउंस करते हैं तो जॉब्स की छाँटी हम कैसे करेंगे या उन जॉब्स में जो कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनको हम कैसे तलाश करेंगे और बुलियन लॉजिक जो है

की सर्चिंग छानने के लिए कुलदी अल्फाज का मजमु इस्तेमाल करती है इस्तेमाल करने से लाखों की मलूम कम होकर सैकड़ों या हजारों में महदूद हो जाता है जिससे मतलब मलूम तलाश करना किसी भी शख्स के लिए इंतहाई अहम होता है बुलियन के बारे में जानने के लिए या इसकी तारीफ करने के लिए पहले हम इस इस तीन चीजों को समझना जरूरी है जो बुलियन सर्चिंग है याद रखियेगा बुलियन ने तीन चीजें दी थी एंड और और नॉट लेकिन तब उसके बाद इस जब नेट का दौर ज्यादा वसी हो गया इंटरनेट या डेटा ज्यादा यूज होने लगी तो उस वक्त के बाद जो इन्फॉर्मेशन थी वो मजीद, वो बढ़ना शुरू हो गई तो उसके लिए फिर आ, माहरीन ने कुछ और दो जो चीजें थी उन्होंने उसके अंदर एड कर दी जिनमें एक ब्रैकेट आप देख रहे हैं और दूसरे स्टार्स हैं यानी किसी लफज के को ब्रैकेट इट्स के अंदर लिख दिया जाता है तो फिर भी वो फिल्टर का काम करता है और किसी को अगर हम कॉमास के अंदर अगर कोई इन्फॉर्मेशन हम किसी वर्ड को लिख देंगे तो वो भी फ़िल्टर का काम अदा करता है बुलियन ज़्यादा से ज़्यादा रेलिवेंट जो मलूमत होती हैं वो फ्राहम करता है और इन रेलीवेंट जो होती हैं उससे ये छुटकारा देने में मदद फराम करता है ये मोडिफाई होने के बाद ये जो तीन अल्फाज थे वो बढ़कर अब पांच हो गए तो पांच जो चीजें हैं ये इस्तेमाल होती हैं बुलियन सर्चिंग टेक्निक्स के अंदर इन तीन या पांच टर्म्स को मुनासिब तरीके से लागू करने से मतलब अल्फाज के साथ जिन पर आप गौर करना चाहते हैं आप तलाश करने की कार्रवाई की मदद से एक बड़ी रेज तश्ल दे सकते हैं इस बात की कोई हद नहीं है कि आप इन अनासर, अनासर में से किसी को तलाश करने में कितनी बार इसको इस्तेमाल करें तो आप कर सकते हैं कोई कंडीशन नहीं होती बहुत सी मखसूस सर्चिंग जो स्ट्रिंग है वो बना सकते हैं जिससे नाइज को फिल्टर करने में आपका जो वक्त है वो काफी हद तक बच जाता है तो एंड को आप देख ले तो हम सबसे एंड डाल के एच आर ये सब आप देख रहे सामने आपके आ रहा है वो तमाम लोग हैं जिनके डेटाबेस लिंक है जिनके साथ आप जरूरी तौर पर वाकिफ होंगे उसमें प्रोफाइल्स भी कहीं ना कहीं जो लफज है वो रिक्रूटमेंट यूज किया हुआ है और और चंद लोगों ने या दूसरे बहुत से लोगों ने जिनमें जो लफज है एच आर है इसको इस्तेमाल किया हुआ है तो अब हम इसमें देखते हैं कि हमें एच और रिक्रूटमेंट जब हम सर्च करेंगे तो देखेंगे कि इसके अंदर कितने अल्फाज जो हैं वो ज्यादा होते हैं और फिर वो कम करके हमें रिजल्ट को दिखा देता है अब हम अब आपको यहाँ पे एक डाटा बेस की तरफ लिंक डेटा बेस है उसी को हम उसी में जाके तलाश करेंगे ये लफज दोनों और इसमें आप देखेंगे की मैं एंड का यूज कैसे करता हूँ और जब एंड का यूज करूंगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये कैसे काम कर जो एच है और रिक्रूटमेंट में से किसी एक लफज का इस्तेमाल किया जाता है ये दोनों का हमने इजाफी जो है वो फिल्टर कर देते हैं और मजीद मखसूस उम्मीदवारों के साथ जो बाकी रह जाएंगे वो वैंड डायाग्राम के क्रॉस सेक्शन में आ जाते हैं यानी कि वो हमारा रिजल्ट सामने आ जाता है तो अब ये देख लें अब यहाँ पे अब देखें तो पहले रिक्रूटमेंट था और एच आर था दोनों को जब हमने एंड लगाया तो एंड में आप देख सकते हैं कि उसका रिजल्ट जो ग्रीन कलर का है कि रिक्रूटमेंट भी बहुत ज्यादा तादाद में थे और एच आर भी बहुत ज्यादा तादाद में थे जब हमने एंड का फिल्टर लगाया इसके अंदर तो उसने ग्रीन जो बेल्ट आप देख रहे हैं या ग्रीन जो सर्कल देख रहे हैं वो है कि उसने रिक्रूटमेंट और एच आर की एक वसी त के बाद एंड लगाने के बाद जो रिजल्ट फिल्टर किया वो इतना कम रह गया तो एंड ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हुए हम जितने ज्यादा मैरा शामिल करेंगे हमें अपनी तलाश में इतने ही कम जो है वो रिजल्ट मिलेंगे ये एक ऑक्सीमोरन की तरह लगता है लेकिन जैसा की हम इस तरीका को इस्तेमाल करते हुए अपनी तलाश को महदूद करते हैं हम इन लोगों को तलाश कर रहे हैं जो इस पोजीशन के लिए सबसे ज्यादा अहम होते हैं तो चलिए ये मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन है तो यहाँ पे मैं आपको

सर्च में जा रहा हूं सर्च में जाने आ, जब जाऊँगा तो यहाँ पे मैं अपना जो टॉपिक है वो रिक्रूटमेंट जो है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पे मैं अब इंटर करके इसको सर्च करता हूं। जैसे ही मैं ये सर्च करूंगा तो आप देखते हैं ट्रिपल जी, है? तो आप आप जीरो रिजल्ट इसने दिया है रिक्रूटमेंट का के लिंक के ऊपर इतने लोग जो है वो उन्होंने लफज रिक्रूटमेंट यहाँ पे यूज किया हुआ है और इसके आगे जितने वो पेजेस के हिसाब से वो आ जाता है अच्छा अब यहाँ पे क्या कर

कम कर दिया है जो बहुत ज्यादा तादाद और इसी तरह अब मैं आपको इसको ले जाता हूं गूगल क्रोम के ऊपर तो गूगल जो है वो यानी कि इंटरनेट वेब सर्च के है ये तो पहले मैंने आपको दिखाया डाटा के ऊपर आप गूगल के अंदर हम जाके इसको सर्च करते हैं और देखते हैं कि इसका रिजल्ट हमें क्या दे। ये रिक्रूटमेंट मैंने सर्च किया जी तो यहाँ पे देखें कि ये लफज रिक्रूटमेंट यहाँ पे गूगल के अंदर आप सर्च करें दोबारा बता दू कि पहले हमने वेबसाइट के ऊपर डाटा के अंदर सर्च किया था अब यहाँ पे आके हमने इसको किया तो अब देखें जी यहाँ पे जो रिज़ल्ट हमें मिला है वो फोर सिक्स नाइन जीरो और ट्रिपल फोर जीरो ट्रिपल फोर जीरो रिज़ल्ट है तो अब फिर दोबारा मैंने यहाँ पे एंड डाला और एच आर माला तो यहाँ पे आप देखें जी कि जहाँ पे वो फोर फिगर के अंदर था और यहां पे वो कम हो होकर फोर सिक्स जीरो रिजल्ट महदूद उसने रिजल्ट यहां पर ओ आर ऑपरेटर कैसे यूज करता है ओ आर के अंदर हम दो लफ्ज जो है उसको देखेंगे रिक्रूटमेंट और रिक्रूटिंग रेकूर, ये दो लफ्ज हैं दोनों को हम सर्च करेंगे तो अब देखते हैं कि ये कैसे काम करता है इस जो रिक्रूटमेंट है और, और उसके अंदर हम ओ आर और रिक्रूटिंग यूज करेंगे इस मिसाल में लोगों की प्रोफाइल में लेकिन प्रोफाइल में कुलदी जो लफज होता है वो रिक्रूटमेंट है और बहुत सास तो मतलब के लिए ये दो अलग अलग मौजूद और अलग अलग असलाहत है तो इन असला को जब हम आ, जो ऑपरेटर है इसको इस्तेमाल करते हैं और इसमें देखते हैं कि ये कैसे इस्तेमाल होगा और इसका हमारे रिजल्ट पर कैसे फर्क पड़ेगा हम लिंक इन डेटा बेस में उम्मीदवारों को तलाश करेंगे जिन उन्होंने अपनी प्रोफाइल के अंदर रिक्रूटिंग लफज यूज किया है या उसके अंदर उन्होंने दूसरा रिक्रूटमेंट लफज का इस्तेमाल किया है तो अब यहाँ पे ये पिक्चर आपके सामने है तो दोनों में देखें कि ओ आर इस्तेमाल करने से दोनों का रिजल्ट हमारे पास फुल फुल आ रहा है कि ये ये याद रखिएगा कि जो ओ आर है ये आपकी सर्च को मजीद वसी कर देता है कि जो आप टॉपिक सर्च कर रहे हैं उससे रेलिवेंट जितनी भी इन्फॉमेशन होती हैं वो उसकी वो सारी की सारी उठा के आपको यहाँ पे दे देता है तो ओ आर का इस्तेमाल पूरे जो वैंड आया ग्राम को घेरने के लिए तलाश को वसी करता है ये हमें छुपी हुई सलाहितों को तलाश करने के काबिल बनाता है जैसे वो लोग जिन्होंने अपनी सलाहितों और तजर्बे का इजहार इससे मुख्तलिफ अंदाज में किया जो आ, आम तौर पर तलाश कर सकते हैं जैसे बैंकिंग या बैंक या फिनांस या जो मालियात तो अब जाके हम वीडियो इसकी देखते हैं कि वीडियो के अंदर आपको फिर मज़ीद इसके बारे में मालूम हो जाएगा कि लिंकड इन के अंदर जब हम सर्च करते हैं तो रिजल्ट कैसे आएगा और जब हम वेब सर्च करेंगे तो ये रिजल्ट कैसे आता है तो हमने ये लिंकड इन के ऊपर गए रिक्रूटमेंट जो था वो लफज हमने सर्च किया तो उसका रिजल्ट जो पहले था वही ऑलरेडी था वो वही आएगा और इसके बाद हम इसमें ओ आर और रिक्रूटिंग का लफज इसमें सर्च किया तो देखें कि इसने उस रिजल्ट को थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा दिया है कि उसके अंदर जितना भी लिंकड के अंदर रिक्रूटमेंट लफज और रिक्रूटिंग यूज हुआ है वो दोनों का दोनों यहाँ पे उसने दे दिया है और अब हम इसको वेबसाइट के ऊपर जाके वेब सर्च करेंगे तो रिक्रूटमेंट का वही सर्चिंग जो आ, 9050 है वो आ गई और इसके बाद हमने जब और इस्तेमाल किया तो देखें यहाँ पे उसने फोर फिगर से निकल के फाइव फिगर के अंदर वो चला गया यहां पे इसने 11 और 650 आगे ट्रिपल फो ट्रिपल ज़ीरो ट्रिपल ज़ीरो उसने फिगर दे दिया है जो पहले रिजल्ट में ये फिगर कम था अच्छा इसके बाद हम जो आ, अगला ऑपरेटर है नॉट का है तो हम नॉट यहाँ पे यूज़ करेंगे नॉट जो है वो रिक्रूटमेंट और एच को ही हम लेते हैं इसमें हम देखते हैं कि नॉट कि, किस लिए इस्तेमाल होता है इन दोनों ग्रहों को ले लें पहले ग्रुप में वो तमाम लोग जिनके लिए लिंकड इन प्रोफाइल में कहीं ना कहीं पे लफज रिक्रूटमेंट है और दूसरे में कहीं ना कहीं पे वो एचआर का लफज है लेकिन आइए इसमें अब अब हम वही कुलिया अपना के वेबसाइट वेब सर्च वेब और डेटा बेस सर्च के ऊपर जाके देखते हैं कि हमारे रिजल्ट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है तो देखिए जी रिक्रूटमेंट नॉट जो एच आर या रिक्रूटिंग लफ्ज़ आप जो भी दे दें तो अब देखिए कि रिक्रूटमेंट भी हमने किया है और एच आर भी किया है तो अब नॉट कैसे काम करता है कि वो बिल्कुल एच आर को स्किप कर देता है उसकी नॉट ऑपरेटर यूज़ करने से अब जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको जो कम से कम है वो वो आपको सर्च करके देता है ज़्यादा डिटेल में इंफॉर्मेशन नहीं देता। नाट का इस्तेमाल हम गैर मुतलक नतज को ख़त्म करके अपना जो आ, अपनी जो मतलूबा इंफॉर्मेशन होती है या मतलूबा जो हमने आ, हमने रिक्रूटमेंट के हवाले से कोई उम्मीदवार को तलाश करना होता है उसको वो कम से कम करके दिखाता है और हमारे जो आ, रेलिवेंट होते हैं इंफॉर्मेशन होती है उसको दिखाता है तो जी ये लिंकड के ऊपर हम गए अब यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि लिंकड के ऊपर हमने रिक्रूटमेंट जो है उसको सर्च किया तो वही वो, वो उसका रिजल्ट जो है वो हमारे पास ये आ गया कि ये रिजल्ट इसके ऊपर पड़ा है जी रिक्रूटमेंट का अब यहाँ पे हम नॉट लिखेंगे नॉट जैसे मैंने कहा था कैपिटल के अंदर आ कैपिटल के अंदर नॉट देने के बाद हम इसमें आगे वो रिक्रूटिंग लिखेंगे या एच आप जो भी लफ्ज़ यहाँ पे डालना चाहें वो आप डाल दें तो जब ये लफ्ज़ आप यहाँ पे देंगे तो आपका जो रिज़ल्ट है वो आप देखेंगे इनतहाई कम हो जाएगा ये यह आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ यहाँ पे ये यह देखें इतहाई जो है वो कहीं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन से उसने कम इन्फॉर्मेशन की तरफ वो ले आया उसने इनरेलीवेंट जो इन्फॉर्मेशन थी वो सारी की सारी निकाल दी वेब सर्च के ऊपर भी जाके हम देखते हैं कि ये रिज़ल्ट कैसे होता है यहाँ पे हम वो ये लफ रिक्रूटिंग हम लिखते हैं रिक्रूटिंग लिखने के बाद हम इसको सर्च करते हैं सर्च किया तो इसकी जो इंफॉर्मेशन इसने हमने उठा के दी वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये टू ज़ीरो सेवन जीरो ट्रिपल ज़ीरो ट्रिपल ज़ीरो दे रहा है इन्फॉर्मेशन तो अब जब हम इसके साथ आगे वो लगाएंगे इ इंफॉर्मेशन को रिमूव कर ले रहे नॉट लिख दिया और आगे हमने इसकी रिक्रूटिंग या रिक्रूटमेंट जो भी लफज आप यहाँ पे लिखेंगे वो आ जाएगा तो इसके बाद हम इसको देखेंगे कि इसका जो लफज है रिक्रूटिंग हमने लिखा तो इसका रिज़ल्ट जो टू ज़ीरो से था वो कम होकर वन नाइन्टी वन तक आ गया और ट्र ट्रपल ज़ीरो ट्रिपल ज़ीरो आ गई वो इतनी इन्फॉर्मेशन को कम कर देता है आपका बुलियन जो ऑपरेटर सिस्टम है अच्छा तो इसके बाद आगे जो इसके बाकी हैं ऑपरेटर्स हैं वो ब्रैकेट है ब्रैकेट जो है बुलियन सर्च इस्तेमाल करते वक्त ये तयन करने का एक बेहतरीन तरीका नहीं है कि कंप्यूटर पे हमारी जो मतलूबा मुत, मलूम है उसको हम कैसे हल कर सकते हैं ये कोई नहीं बताता तो हम ये मुख्तफ़ टूल्स यूज़ करने के साथ हमारी इन्फॉर्मेशन जो है वो हम उसको तलाश करने में आसान होती है इसका मतलब है कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा मुतला नतीजा हासिल करने के लिए हमें कम्प्यूटर को ये बताना पड़ता है कि कौसैन का इस्तेमाल हम करते हैं ताकि इसके अंदर जो इंफॉर्मेशन है वो हमें वो वहाँ से तलाश करके दे ताकि हमें हमारी जो मलूमत है वो जल्द से जल्द मिल जाए ब्रैकेट का इस्तेमाल जो है वो इन्फॉर्मेशन को इंतहाई कम कर देता है इसकी भी आगे मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ कि क्या ये मेरा यह कहना है कि मैं किसी एक शख्स को तलाश करना चाहता हूँ जिसकी प्रोफाइल पर कुलदी लफज जो लफ्ज़ है वो रिक्रूटमेंट था क्या मत, मेरा मतलब है कि एच आर जो है वो या टैलेंट वगैरह या कुलदी लफज कोई और है रिक्रूटमेंट या उसका जो इम्तज़ाज होता है उसका जो मरकब होता है उसमें से हम मजीद इन्फॉर्मेशन को जब आपके पास तीन लफज आ जाएँ चार वर्ड्स आ जाएँ या लंबी लाइन आ जाए टाइटल की जो आप सर्च करना चाहते हैं तो फिर ब्रैकट का इस्तेमाल इनताई मुफी है आपने देखा कि ब्रैकेट की अदम एच आर के पास टैलेंट या मौजूदगी डाटा बेस के लिए ये जानना मुमकिन बना देती है कि आपका क्या मतलब है कि आप आ, जैसे आपके पास तीन लफज है एच आर है रिक्रूटिंग है और टैलेंट है ये तीन चीज़ें आपके पास हैं तो उसमें से ये जो ब्रैकेट है ये जिसके ऊपर आप लगाएंगे वो इन्फॉर्मेशन आपको ज़्यादा आसानी के साथ मुख्तर करके दे देगा और इसी तरह जो कोटेशन है कोटेशन का इस्तेमाल इससे भी ज़्यादा मखसूसी की इजाज़त देता है कि अगर आप जिन मतलूबा अल्फाज को तलाश करें उनकी मजबूली तौर तो पर गौर करने की ज़रूरत है मिसाल के तौर तो पर गैस इंजीनियर तो उन्हें सर्च स्ट्रीम में कोटेशन मार्क्स के अंदर बंद होना चाहिए अगर नहीं तो ये ख्याल यकीनी तौर तो पर नहीं है कितबास जो है उसके निशाना या उसका इस्तेमाल करें जब यह आपके पास किसी तलाश में दो या दो से ज़्यादा अल्फ़ हों जिनको एक एक साथ रहने की जरूरत हो जैसे ह्यूमन रिसोर्स है, है। या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है या जो होता है आपका बुनियादी तौर पर मतदद अल्फाज को एक दुरुस्त असलाह के तौर पर बयान करते हैं जो आपको ज्यादा दुरुस्त तरीके से निशानदाही करने की इजाजत देता है तो चलिए अब इसकी भी मैं आपको एक प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ जैसे हमारे सामने मैंने यहाँ पे इसको सर्च किया वेब सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पर हमने टैलेंट लफज लिखा है जी तो यहाँ पे मैं टैलेंट लिखा और इसके बाद एंड लिखा और एच आर लिखा अब इसमें जो उसने मुझे रिजल्ट दिया है आप वो आप देखें कि उसके अंदर रिजल्ट क्या आता है जी तो यहाँ पे मैंने टैलेंट और एच आर एंड रिक्रूटमेंट ये तीनों लफज का इस्तेमाल किया तो मेरे पास ये रिजल्ट आया है अब इन दोनों के अंदर जाके मैं आपको एक नई टैब ओपन करके बता देता हूँ कि हमारे पास ये रिजल्ट भी हमारे सामने रह जाए और इसके अंदर हम ब्रैकेट्स का इस्तेमाल और कोटेशन का इस्तेमाल कैसे करेंगे तो उसके अंदर आपको मजीद पता चल जाएगा तो यही वही लफ्ज़ है टैलेंट आर एच आर एंड रिक्रूटमेंट यानी कि ओ आर का इस्तेमाल भी हो गया और एंड का इस्तेमाल भी है तो अब यहाँ से हम इसको थोड़ा सा रिमूव करते हैं और अब ब्रैकेट का इस्तेमाल हम देख रहे हैं तो अब वही रिज़ल्ट जो है आप देखें कि किस हद तक वो कम हो चुका है आप देख सकते हैं ये रिजल्ट जो है वो वन जीरो फाइव जो है वो और इसके अंदर हम सेम उसी तरह वही जो टॉपिक है वो वहां से उठाया और लिंकडिन के ऊपर हमने इसको पेस्ट कर दिया और यहाँ पे जो रिजल्ट है वो भी आप देख सकते हैं कि ये छह हजार सिक्स नाइन सिक्स जो है वो हमारे सामने आ गया और ट्रिपल जीरो जो है वो रिजल्ट हमारे सामने आ गया और जब इसमें हमने वो ब्रैकेट्स का इस्तेमाल किया तो आप देखें कि वो रिजल्ट जो था वो कम होकर यानी कि वन टू डबल जीरो ट्रिपल जीरो रिजल्ट हमारे सामने आ गया चुका है आ, अब इसी के अंदर हम उसका इस्तेमाल करेंगे कोटेशन का कि कोटेशन को कैसे इस्तेमाल किया जाता है वो आप किसी भी वर्ड के अंदर उस कोटेशन को इस्तेमाल कर कर दीजिए हमारा आ, फुल रिजल्ट था टैलेंट तो और एंड रिक्रूटमेंट के हवाले से उसने दिया दिया तो ब्रैकेट ब्रैकेट रिमूव रिमूव कर हमने करने के बाद जो रिक्रूटमेंट है उसको हमने कोटेशन मार्क दे दिया तो अब रिजल्ट देखते हैं जी रिजल्ट इसका क्या आता है कि ये देखें जी रिजल्ट इसका फिर इंतहाई कम हो गया यानी कि सिक्स जीरो वन डबल जीरो ट्रिपल जीरो रिजल्ट उसका आ गया जब हमने यहाँ पे दिया तो इसको हमने फिर यहाँ से कॉपी किया और कॉपी करने के बाद हम इसको अब लिंक के अंदर जाके भी आपको इसका रिजल्ट दिखाते हैं कि ये कैसे किस हद तक आ, कम करता है इसको यही वही टॉपिक है तो हमने यहाँ पे ब्रैकेट को रिमूव कर दिया और यहाँ पे हमने कोटेशन मार्क दे दी है कोटेशन जो है वो मार्क देने के बाद अगर आप देखें तो हमारा रिजल्ट जो है वो इंतहा कम और मुख्तसर सा हो जाएगा ये देखिए जी यहाँ पे, यां पे यां वन जीरो फोर जीरो ट्रिपल जीरो रिजल्ट यहाँ पे कम हो गया तो ये है जी आज का हमारा जो टॉपिक था कि कैसे हम इसको बुलियन लॉजिक को बुलियन ऑपरेटर को यूज़ करते हैं और ये कैसे हेल्पफुल साबित होता है सब लोगों के लिए